السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ہماری ڈسکشن اگر آپ کو یاد ہو the discussion was on the reality of life and death. And then after that, we had some sort of discussion that why people fear death. There were three different reasons which were given. Number one was the ignorance. وہ سمجھتا ہے کہ دنیا کی زندگی ہی سب کچھ ہے. There is no life after death. تو وہ مرنا نہیں چاہتا ہے. Second, ہم نے بتایا تھا کہ اس کے believe ہے کہ there is a life after death. The problem is that کہ اس کے گناہ بہت زیادہ ہیں تو وہ فیس نہیں کرنا چاہتا ہے consequences کو کہ جو اس نے اس دنیا میں انجام دیئے ہیں. And the third is that no, he has a belief in the hereafter. His name amal is good, but there is an attachment to this world. اس دنیا کے ساتھ attachment ہے. وہ یہ کھونا نہیں چاہتا ہے. There were some other things. Can I have a slide please? Topic کو شروع کرنے کے لیے آپ یہ کہیں گے کہ مولانا آپ نے باتیں بہت اچھے اچھی کی ہیں, بہت پیاری پیاری میٹھی میٹھی باتیں آپ کر رہے ہیں کہ اچھا کام کرنا چاہیے, یہ کرنا چاہیے, وہ کرنا چاہیے, جنت کمانی چاہیے, but practically that's very difficult. آپ کہہ سکتے ہیں کہ میرے پاس آفیس کے اندر یہ معاملات مشکل میں ہیں, گھر کے اندر مولانا ہماری مشکلات اس قدر زیادہ ہیں کہ آپ مجھ سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ میں خدا کو یاد کروں, اپنی آخرت کے لیے تیاری کروں, نماز, روزہ, حج, زکات. بھائی گھر کے اندر جو ہے میری فیملی مشکل ہے, میرا یعنی عورتیں کہتی ہیں کہ ہسبینڈ جو ہیں وہ ہمارے سبحان اللہ ماشاء اللہ ہیں, ہمیں کسی ملک الموت کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ گھر میں داخل ہوتے ہیں تو ایک ملک الموت روزانہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. ہسبینڈ جو ہیں کہ نام یہاں سے آپ شکایت کر سکتے ہیں. اگر ہاشم حداد, اچھا اس میں نظر نہیں آئے گا, اگر ہاشم حداد آن یور رائٹ سائڈ, آن یور لیفٹ سائڈ, ہی واز اے اسٹوڈنٹ آف آیت اللہ قاضی طباطبائی. تھوڑا سا بیک گراؤنڈ بتا دوں میں کہ آگے سید ہاشم الحداد, کبھی اگر موقع ملا تو ان کے بارے میں ڈسکشن کروں گا, ایک دو چیزیں سے بتا دوں. ان کی والدہ کہتی ہیں کہ بیٹا تمہاری جو سالی جو ہے, وائف کی جو سسٹر ہے, وہ اتنی پریٹی نہیں ہے جتنی تمہاری بیوی پریٹی ہے, خوبصورت ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے تو اپنی سالی کو دیکھا ہی نہیں ہے تو میں بتا نہیں سکتا کہ یہ خوبصورت ہے یا وہ خوبصورت ہے. وہ کہتے ہیں کیا کہہ رہے ہو, 2 سال سے وہ ہمارے گھر میں آ رہی ہے اور کئی دفعہ دسترخوان پہ بیٹھ کے ہم نے کھانا کھایا ہے. وہ تو میں نے ایک دفعہ بھی اس کی طرف نگاہ نہیں کی ہے, کمال ہے یا نہیں ہے. ایک اور جو ہے روح مجرد کتاب پڑھ رہا تھا میں, اس کے اندر کہ آیت اللہ قاضی طباطبائی نے انہیں ایک ذکر دیا تھا. وہ کہتے ہیں کہ یہ ذکر ایسا تھا کہ اگر میں مارکیٹ میں اگر میں جاتا بھی تھا کسی کام سے اور کبھی اگر اچانک سے اگر نگاہ بھی پڑ جائے نامحرم پر, نہیں چاہ رہا میں پڑ جائے, خود بخود اس ذکر کی تاثیر یہ تھی کہ میری آنکھوں کی جو پلکیں ہیں وہ خود نیچے جھک جاتے تھے. یہ ایک الگ فیلڈ ہے جو عرفان کی, جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ استاد جو ہے شاگرد پر محنت کرتا ہے. آیت اللہ قاضی طباطبائی on the other side, he is there buried in وادی السلام, اور انہیں سلمان الزمان کا نام بھی دیا گیا تھا کہ سلمان of his time, یعنی he is the teacher of آیت اللہ سید محمد حسن طباطبائی, آیت اللہ بہجت, آیت اللہ کشمیری. سو یہ بڑے بڑے جو عرفان کے طرح آپ کو استاد نظر آتے ہیں, ان سب کے استاد جو ہیں آیت اللہ سید علی قاضی طباطبائی ہیں. ٹھیک, آج تمہیں ہاشم حداد, میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں کہ مشکلات کبھی کبھار گھر میں ہوتی ہیں تو قبر کی کیا تیاری کرے انسان. کہتے ہیں روزانہ میں قبر دیکھ رہا ہوں. وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے استاد کے پاس گیا کہ ہماری فیملی کے اندر ہمارے پاس ایشوز تھے, دیئر وار سم پرابلمز رفٹس, آئی وینٹ ٹو مائی ٹیچر قاضی طباطبائی اور ان سے جا کے کہا کہ میں اپنی بیوی سے طلاق لینا چاہتا ہوں. ایک یہ بھی پرابلم جو ہے طلاق کا جو ہے ہمارے پاس. آیت اللہ قاضی کہتے ہیں کہ کیا تم اپنی بیوی سے خوش نہیں ہو؟ وہ کہتے ہیں کہ ایسی بات نہیں ہے, آئی ایم ہیپی وتھ مائی وائف.
सो ऐसे केसेस भी हमारे पास बहुत आते हैं कभी कभार कि प्रॉब्लम हस्बैंड और वाइफ में नहीं है, थर्ड पार्टी जो है कि हमें प्रॉब्लम कर रही है। वो कहते हैं मियाँ बीवी राजी तो क्या करे काजी, यहाँ पर काजी सब कुछ कर रहा होता है। तो मियाँ और बीवी जो है हस्बैंड एंड वाइफ, इनके दरमियान में कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाशिम अद्दाद कहते हैं मेरी सास जो है वो माशाल्लाह है, कहते हैं कि मैं जा घर में मेरा जीना आराम किया हुआ है, मैं उर्दू में प्रोवोक कर जीना आराम किया हुआ है। आई कैन नॉट लिव इन दैट हाउस बिकॉज ऑफ माई सासू माँ तलाक। आयतुल्लाह काजी कहते हैं इट इज नॉट अलाउड, तुम तलाक नहीं ले सकते हो बिकॉज इस लड़की ने कुछ भी नहीं किया है, जो कर रहा है वो थर्ड पार्टी है। और आयतुल्लाह काजी जो है अहले नजर है, निगाह रखते, कहते हैं कि तुम्हें जो मकाम हासिल होगा, जो भी मकाम हासिल करना चाहते हो इसी घर से मकाम हासिल होगा, बी केयरफुल। वो कहते हैं उस्ताद मैं उसके ऊपर जो है सर तस्लीम में खम करता हूं, मैं जो मेरे उस्ताद कहते हैं। कहते हैं कि मैंने बात मानी, तो एक दिन मेरी जो सास जो थी वो मालूम नहीं क्या हुआ था, मैं घर में दाखिल हुआ और उन्होंने कहते हैं उर्दू में हम कहते हैं बड़बड़ करना शुरू किया, रेडियो हैज स्टार्टेड एंड शी वेंट अप टू द स्टेज दैट उन्होंने मेरी माँ तक को गाली दी। एट दैट टाइम आई वाज नॉट एबल टू कंट्रोल माई सेल्फ, मैंने चाहा कि मैं हाथ उठाऊं। मैं दैट मोमेंट आई रियलाइज द वर्ड्स ऑफ माई उस्ताद के ए सैयद हाशिम अल हद्दाद, जो मकाम मिलना है तुम्हें घर से मिलना है। वो कहते मैं खामोश हो गया और कहते इस गुस्से के आलम में मैं घर से बाहर गया। वन ऑफ द वेज दैट यू कैन कंट्रोल योर एंगर शुड कि उस एनवायरमेंट को आप क्या करें, चेंज करें। दिस बेस्ट थिंग यू कैन डू, आप एनवायरमेंट को चेंज कीजिए जब आपको गुस्सा आ रहा हो। कहते मैं बाहर गया, तो जैसे मैं बाहर जा रहा था खुदा ने मेरे सामने बरज़खी आंखें जो होती हैं वो खोली मेरे सामने। आई कुड सी कि मेरे अंदर से दो इंसान निकल रहे हैं, एक शैतानी है और एक रूहानी है। शैतानी जो इंसान जो था वो मुझे छोड़कर चला गया और जो रूहानी इंसान था वो मेरे साथ साथ चल रहा है। सैयद हाशिम अद्दाद कहते हैं वो इतना ब्यूटीफुल मंजर था कि मैं बता नहीं सकता था। वो तो इस आलम में खुशी के आलम है, आई केम बैक टू द हाउस और मैंने अपनी सासू माँ को कहा हसन शुक्रिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी सास जो परेशान हो गई, ये क्या हो गया इसे, मैंने तो इतनी कहते उर्दू में कहते मोटी मोटी गालियां दी थी। सो हाउ आर यू बिहेविंग, देयर इज समथिंग रॉन्ग। बोले नहीं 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 आपका बहुत शुक्रिया। तो कहते कि मैंने अपने जो एटीट्यूड था अपने सासू माँ के लिए और मैं मेहरबान हो गया। कहते इसकी वजह से खुदावंद मुताल ने उनके दिल में भी रहम डाला और फिर हमारे घर के हालात ठीक हो गए। आप समझ में आ रहा है? देखें हम अगर जो खुदा तक पहुंचना चाहते हैं, खुदा ने डिफरेंट पेपर्स रखे हैं, एग्जामिनेशन पेपर है ना, हु इज गोइंग टू सेट दैट एग्जामिनेशन पेपर। आई एम अ स्टूडेंट, ही इज अ टीचर, अल्लाह सुभान व तआला इज अ टीचर, ही इज द वन हु इज गोइंग टू सेट द पेपर। उसने पेपर डिफरेंट जगह पर रखे हैं, एक पेपर मस्जिद में रखा है, एक पेपर जो है आपका घर पर रखा है, एक पेपर आपका ऑफिस में है, एक पेपर बाजार के अंदर है। हम चाहते हैं कि मैं पेपर से मस्जिद में आके दूंगा, घर के अंदर ऑफिस के अंदर मैं पेपर नहीं देना चाहता। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। और ये देखिए उलमा भी कहते हैं कि खुदा का रास्ता घर से होते हुए जाता है, यानी घर के अंदर जो है कि ना आपको कामयाबी हासिल करनी होगी। नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। मैं आप सबसे पूछता हूं, ये जो है तकरीबन 80 ईयर्स के जो है कि नाम है हस्बैंड और वाइफ हैं, आप देख सकते हैं माशाल्लाह खुश हैं, सब कुछ हैं, दे आर फिट एज वेल। व्हाट कैन बी द रीजन, व्हाट कैन बी द रीजन? यस, आपको फिट नजर आ रहे हैं, खुश नजर आ रहे हैं, क्या रीजन है? जिंदगी में खुश है, फिट किस वजह से हैं? काम करते हैं, ओके, दिस इज वन ऑफ द रीजन। यस, घर में लड़ाई नहीं होती है, ये उल्टा हुआ है यहां पर। देखिए किसी इंटरव्यू करने वाले ने पूछा, ये हस्बैंड से पूछा, तुम इतने फिट कैसे हो, 80 इयर्स की एज हो गई है। उसने बोला क्या कहूं मैं, शादी के वक्त हमने अग्रीमेंट किया था कि जो कोई भी गलती करेगा 5 किलोमीटर चलेगा, 5 किलोमीटर वॉक करनी होगी उसको। वो तो मैं हस्बैंड हर रोज मुझे एक्सेप्ट करना पड़ रहा था अपनी गलती को, आई यूज टू वॉक 5 किलोमीटर अ डे। तो वो इंटरव्यू करने वाला समझ जाता है, बोलता ठीक है, यू यूज टू वॉक फॉर 5 किलोमीटर अ डे, यू आर फिट। तो बोलते मैं जब भी वॉक करता था तो ये पीछे मेरी बीवी पीछे पीछे आती थी चेक करने के लिए कि दैट आर यू
हमारे पास घरों के अंदर जो है एक थोड़ा सा एक आपके लिए चेंज करने के लिए था, ये मुश्किलात होती हैं, प्रॉब्लम्स होती हैं, लेकिन खुदा तक पहुंचने का रास्ता यही है, इसके अलावा रास्ता नहीं है। एक आयतुल्लाह थे, उनकी वाइफ आती थी। अब कहेंगे को लेडीज सुन रहे होंगे, सब वाइफ के ऊपर आप कह रहे हैं, इट कैन बी ऑन बोथ साइड्स। वो वाइफ आके उनको गालियां देती थी बाकायदा, तो स्टूडेंट्स कहते थे ये कैसी वाइफ आपकी, आप हमारे उस्ताद हैं, आयतुल्लाह हैं। तो कहते थे जो कुछ भी खुदा ने मुझे मकाम दिया है इसकी वजह से दिया है। ऑन द अदर साइड हजरत आसिया को जो मकाम मिल रहा है वो किसकी वजह से मिल रहा है, फिरौन की वजह से मिल रहा है। सो ये आपके टेस्ट है, किसी के औलाद के साथ मुश्किल है, किसी के दुनिया के अंदर जो कोई भी मसाइल है, ये एक रास्ता है, पेपर रखा खुदावंद मुताल ने कि ये तुमने पेपर देना है। यू आर नॉट अलाउड टू सेट द पेपर, ही इज द वन हु इज गोइंग टू सेट द पेपर। ये अगर हमें समझ में आ जाए तो हम कामयाब हो सकते हैं। अगली स्लाइड पे जाइए। एक सवाल आपसे, देखिए हमारी जिंदगी में मसाइल हैं, परेशानियां हैं, डिफिकल्टीज हैं। मेनी टाइम्स व्हेन डिफिकल्टीज कम, स्टार्ट प्रेइंग, या अल्लाह मुझे मौत दे दे, इस दुनिया से छुटकारा दे दे, मैं मरना चाहता हूं, ये दुनिया ही खत्म हो जाए मेरी। ऐसे कभी कभार यू सी पीपल व्हेन दे आर टायर्ड बिकॉज ऑफ द डिफिकल्टीज एंड ट्रेजेडीज इन देयर लाइव्स। इज इट अलाउड टू विश और प्रे फॉर माय डेथ बिफोर माय अपॉइंटेड टाइम कम्स? मैं कहूंगा या अल्लाह उठा ले मुझे यहां से। इज इट अलाउड और नॉट? यस, इट्स अलाउड। ओके, why it is allowed? No, why it is not allowed? Yes. Nasiyam mansiya. Khub. Ke Hazrat Maryam salamullah alayha ne ke main na hoti, ay kaash main na hoti, kyunki jo tuhmat lagai ja rahi hai. Ye nahi kaha ke khuda mujhe maut de de. It's a different thing. Ke is tuhmat se pehle ke main is duniya mein nahi hoti main. It's a proverb actually. एक तरह से प्रोवर्ब है कि ये क्या, किस सिचुएशन में आ गई हूं मैं। इट्स अ डिफरेंट थिंग। बहुत से लोग कहते हैं मुझे खुदा ने बताया डेथ दे दे, मार दे मुझे। इज इट अलाउड और नॉट? इफ इट इज नॉट अलाउड, व्हाई इट इज नॉट अलाउड? नो, अल्लाह, यू आर द वन हु इज गोइंग टू अपॉइंट द टाइम, बट आई एम डूइंग दुआ, ओ अल्लाह अभी दे दे मुझे मौत। इज इट अलाउड? व्हाई? इफ इट इज नॉट अलाउड, व्हाई? He is the one who is going to give me death. I'm not going for a suicide. No, I'm not going for suicide. But I'm asking for my mort. Yes. Yes. आप ये कह रहे हैं कि जो मौत जो आने वाली है उसके लिए प्रिपरेशन की बात कर रहे हैं आप क्या? आप कह रहे हैं कि उसके लिए सब्र करे, सब कुछ करे। स्टिल द क्वेश्चन रिमेन्स हियर कि मैं क्यों दुआ नहीं कर सकता। गो टू द नेक्स्ट स्लाइड। ये देखिए इस स्लाइड के अंदर, प्लीज एंटर वन मोर टाइम, नहजुल बलागा के अंदर सर्मन नंबर 193 के अंदर, ये खुतबा मुत्तकीन के नाम से है कि जब मुत्तकीन की सिफात बताते हैं इमाम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद, इमाम कहते हैं लौलल अजल अल्लज़ी कतबल्लाहु अलैहिम, अगर जो अपॉइंटेड टाइम जो खुदा ने उनके लिए रखा गया, अगर ये अपॉइंटेड टाइम ना होता, लम तस्तकर अरवाहुहुम फी अजसादिहिम, इनके जिस्म के अंदर की रूह बाकी ना रहती, रूह परवास कर जाती है। बिकॉज द थिंग्स व्हाट दे आर सीइंग विद अल्लाह सुभान व तआला, आई विल डिस्कस दिस, तरफत आईन, एक जो ट्विंकलिंग ऑफ एन आई है, ब्लिंक ऑफ एन आई, उसके लिए भी नहीं रुकते यहां पर। ठीक है, मैं यहां नहीं रुकना चाहता तो क्या दुआ करूं मैं? मैं कहूंगा खुदा खत्म कर दे। ओके, आप अगर जवाब नहीं दे रहे तो नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। यहां पर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस है, اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم, मौत की तमन्ना जो है, मौत की तमन्ना, ला तमन्ना الموت, मौत के लिए विश ना करो,
या खुदा मुझे मौत दे दे, मौत दे दे, मौत दे दे. डोंट डू दिस. व्हाई? फइन्नका इन तकुम मुहसिनन, अगर तुम नेकी का काम अंजाम देने वाले हो, रोजाना मस्जिद में आ रहे हो, चैरिटी दे रहे हो, लोगों के साथ एहसान कर रहे हो, तज़दद एहसाना, देन अगर तुमको एक दिन और मौका मिलेगा, व्हाट विल यू डू? यू कैन डू जो है नेकी का काम कर सकते हैं, एक दिन और या हुसैन के सीने पे हाथ मार सकते हैं, एक दिन और कुरान की तिलावत कर सकते हैं, तो आप तो अच्छा काम कर सकते हैं. तो क्यों आप जो है खुदा से कह रहे हैं कि खुदा मुझे मौत दे दे. लेकिन ऑन द अदर साइड, वह इन तकुम मुसीअन, अगर आप गुनाहगार हैं तो क्या कहते हैं, फतो अक्सर तुस्तहतबु फला ततमन्नु अलमौत, अगर गुनाहगार हैं तो आप क्या कर रहे हैं, आपके पास यू हैव वन मोर डे टू डू इस्तिगफार. ओ अल्लाह आई एम रिपेंटिंग, आई एम कमिंग बैक टू यू. आप इस्तिगफार कर सकते हैं. नेकी के काम के लिए एक दिन और है और इस्तिगफार के लिए एक दिन और है. क्यों आप मौत को पहले चाह रहे हैं? तो रसूल खुदा ने कहा फला ततमन्नु अलमौत. ठीक है, यहां समझ में आई. गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. क्वेश्चन रिमेंस हियर कि आप क्या कहते हैं, आप दुआए इफ्तिताह के अंदर पढ़ते हैं, वक़तलन फी सबीलिका फवफ़िक लना, ऐ खुदावंदे मुताल मुझे शहादत की मौत अता कर. ये तमन्ना है या नहीं है? वहां पर आपने कहा मौत की तमन्ना ना करना, यहां पर दुआ के अंदर कह रहे हैं ऐ खुदा अपनी राह के अंदर मुझे मौत अता कर. क्या ये एक कॉन्ट्रोडिक्शन है या नहीं, आप मुझे बताइए. एक जगह कह रहे हैं कि आप मौत की तमन्ना ना करें और रोजाना माह रमजान के अंदर आप जो दुआ करें, फक़तलन फी सबीलिका फवफ़िक लना, मुझे तौफीक अता कर. कॉन्ट्रोडिक्शन है या नहीं है? शहादत की मौत आज मुझे अता कर दे तो भाई कल अता कर दे ताकि मैं एक दिन और अच्छा नेकी का काम अंजाम दे सकूं मैं. सो व्हाई आपको जो है कि नाम है तमन्ना, मौत की तमन्ना जो है अलाउड है यहां पर, ये शहादत की तमन्ना. दीज आर टू डिफरेंट सिचुएशन. व्हाई? मुझे अल्लाह मौत दे दे, लेकिन आप शहादत की मौत की तमन्ना नहीं करें, लेकिन इस जगह पर दुआ इफ्तिताह में आप मौत शहादत की तमन्ना करें. शहादत मौत से ज्यादा बेहतर है, क्योंकि अगर आपको एक और दिन ना, एक और दिन भी ना मिले, सो स्टिल इफ यू आर गेटिंग डेथ ऑफ शहादा, सो यू विल गेट मोर सवाब. द क्वेश्चन रिमेंस हियर, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द शहादा एंड द नॉर्मल डेथ? देन स्टिल यू कैन डू सम गुड थिंग्स. या टाइम ऑफ डेथ, type of death, okay, it's a good answer. You can say that you are asking for the type of death, not the time of death. Acha, kya main dua kar sakta hai, ae khuda aaj mujhe shahadat ki maut ata kar de, is it allowed or not? Allowed, koi masla nahi hai. Yani aap uske liye time bhi aap keh sakte ho, khuda ata kar de, jald se jald mujhe kya naam, mujhe shaheed hone ki saadat naseeb farma. To phir kya farq hua dono mein? Yes. संत, ये जवाब अच्छा था, मैं इसको बताता हूं. देखिए खुदावंद मुताले अल्लाह सुभान व तआला है सेंट अस टू दिस वर्ल्ड टू रीच परफेक्शन. आप जो कुछ भी करेंगे परफेक्शन तक, सो व्हाट एवर द कैपेसिटी यू हैव, यू विल रीच अप टू परफेक्शन. माशाल्लाह, एक सलावत है जो मोहम्मद व आले मोहम्मद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले. बारिश का वक्त है, रहमत खुदा बरस रही है, खुदा वंदे मुताल इमाम जमाने के जूर में ताजील फरमा, हम उनके आवान और अंसार में शामिल फरमा. खूब हर नेकी के ऊपर कोई नेकी है, लेकिन एक ऐसी नेकी है जिससे ऊपर कुछ भी नहीं है, वो है शहादत की नेकी है. जो आप मांग रहे हैं इससे ऊपर कुछ भी नहीं है. आप दुनिया के अंदर अपना वक्त दे सकते हैं खुदा के लिए, अपनी इज्जत दे सकते हैं, माल दे सकते हैं, सबसे आखिरी चीज आपकी जान है. खुदा जो तुझे दिया था सब कुछ तेरी बारगाह में दे दिया, इससे ऊपर कुछ था नहीं. जब इससे ऊपर कुछ नहीं है तो आप इसकी तमन्ना कर सकते हैं. गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. सो इसी वजह से कहा रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरोका कुल्लजी बिर्रन बिर्रन, हर नेकी के ऊपर कोई दूसरी नेकी मौजूद है. मगर यह कि एक इंसान खुदा की राह में शहीद हो जाए, इज़ा कुतिला फी सबीलिल्लाह, और जब ये खुदा की राह में शहीद होता है
फलैस फौकहु बिर्रुन, तो फिर उससे ऊपर कोई नेकी नहीं है। खुदावंद ने बेचारे वाकई तौफीक अता करे कि ये शहादत इंसान को नसीब हो सके। वन ऑफ द रिवायत से कि जो शख्स हुब आले मोहम्मद पर मरता है माता शहीदा। खूब, गो टू द नेक्स्ट स्लाइड। अब यहां पर कुछ एक अलग डिस्कशन करना चाह रहा हूं, आई टेक 5 to 10 minutes। बिफोर दिस वी हैड द डिस्कशन दैट इफ समवन सेज दैट देयर इज नो कियामा, व्हाट इज द एक्चुअली प्रूफ फॉर दैट, वी डिस्कस दैट द जस्टिस ऑफ अल्लाह सुभानहू व तआला। दिस इट्स अनदर डिस्कशन कि दैट हमारा बिलीव ये है कि इंसान जो है वो दो चीजों से मिलकर बना है। एक उसके एक्जिस्टेंस जो है फिजिकल एक्जिस्टेंस है, उसकी बॉडी है, ये जिस्म है उसका, और उसका दूसरा जो है इमटेरियल एक्जिस्टेंस है, सोल। ठीक है, जो लोग कहते हैं कि इसके बाद कोई दुनिया आगे नहीं है, वो ये कहते हैं कि सब कुछ जो है वो इंसान का ये बॉडी है, वंस इट गोज इन कब्र और इसको आप दफना देते हैं ये सब खत्म हो जाता है। तो जब कोई चीज है ही नहीं तो फिर आगे जो है कोई दुनिया का कोई पॉसिबिलिटी नहीं हो सकती है। इफ यू वॉन्ट टू प्रूव द लाइफ आफ्टर डेथ, यू हैव टू प्रूव दैट यू पजेस सोल, आपके पास रूह है, वो रूह खत्म होने वाली नहीं है। आप सबसे मैं सवाल करता हूं, कौन मुझे यहां पर साबित करके देगा कि हमारे पास रूह है? इफ यू कैन नॉट प्रूव दैट यू हैव सोल, यू कैन नॉट गो टू द लाइफ आफ्टर डेथ, यू कैन नॉट प्रूव इट। हु इज गोइंग टू प्रूव दैट अल्लाह सुभान व तआला हैज गिवन अस सोल, हमारे पास रूह है, जिस्म सारी चीज नहीं है, रूह है हमारे पास। यस यस, आप कह रहे हैं कि रूह ना होती तो ये बॉडी भी ना होती, इट्स अ क्लेम, प्रूव दिस, इट्स अ क्लेम, यू आर क्लेमिंग, अगर रूह ना होती तो जिस्म ना होता, इट्स अ क्लेम, प्रूफ। मैं क्लेम नहीं तो क्या है, तो आप कह रहे हैं कि अगर रूह ना होती तो जिस्म ना होता, आई से आई डोंट एक्सेप्ट दिस, प्रूफ दिस, यू डोंट हैव प्रूफ, नो इश्यूज। यस, हाँ, यस अलूनक अन रूह लिरूह मिन अम्रिल्लाह। ओके, ये आप कुरान से साबित कर रहे हैं कि तुमसे सवाल करते हैं रूह के बारे में, इट इज वन ऑफ द अफेयर्स ऑफ अल्लाह सुबहानहू व तआला, इंटेलेक्चुअल प्रूफ, बिकॉज इफ एन एथिस्ट कम इन फ्रंट ऑफ यू तो वो आपसे कुरान एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, बोला मैं खुदा को नहीं मानता तो कुरान को कहां मानूंगा मैं, आई वॉन्ट एन इंटेलेक्चुअल प्रूफ, आप मुझे साबित करें रूह है। जी the desire that we have inside us is from the soul and it's not from the body. Whatever we are having, please repeat this. Whatever we have is the desires that we have is from the soul and it's not from the body. Will you accept this? Atheist is going to accept this. Again, it is a claim. So whatever you are saying, it's a claim that you have to prove this. Anyone else? Ruh ko sabit kar sake? अच्छा, ओके, गो टू द नेक्स्ट स्लाइड। आपके सामने कुछ प्रूफ्स देता हूं मैं, हाउ डू वी नो दैट द सोल एग्जिस्ट। गो टू द नेक्स्ट स्लाइड, गो टू द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। बॉडी रिजुविनेशन, साइंस के अंदर ये साबित हो चुका है और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी जो है इसकी रिसर्च भी है, आपकी बॉडी के जितने भी सेल्स हैं वो 7 से लेकर 10 ईयर्स तक पूरे के पूरे रिजुविनेट होते हैं, तब्दील होते हैं, सेल्स अपने आप को तब्दील करते हैं। यानी ये शेख कामरान जो आपको आज नजर आ रहे हैं, 10 साल पहले ये सेल्स उनके कुछ और थे, आज जो हैं ये सेल्स कुछ और हैं, ये वो है ही नहीं सेल्स। जो शख्स मुझसे 10 साल पहले मिला था वो कहेगा ये कि मौलाना कामरान कोई और थे एंड यू आर समवन एल्स, हाँ, या आज योर सेल्फ, क्या खुद को आप ये समझते हैं कि मैं जो 20 साल पहले था वो आज मैं वो नहीं हूं? नहीं, आप जानते हैं कि जो मैं था 20 साल पहले आज भी मैं वही हूं। फिजिकली आप तब्दील हो चुके हैं, लेकिन कोई एक ऐसी चीज है जो तब्दील नहीं हो रही है, हर एक बंदा जानता है।
गो टू द नेक्स्ट स्लाइड, इसका प्रूफ आपको देता हूं मैं आपको. गो टू द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज, गो प्लीज गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. फॉर एग्जाम्पल एक कोर्ट के अंदर जो है क्या नाम है, केस चल रहा है. ऑन द लेफ्ट साइड यू कैन सी अ पर्सन, उसके पास हाथ नहीं है और उसने मिसाल के तौर पर किसी को मर्डर किया था. राइट हैंड से उसे चाकू मारा था, नाइफ से मर्डर किया. उसको 20 साल के बाद पकड़ के लेकर आए, तो ये जज के सामने उसको लेकर आते हैं तो कहते हैं कि जज साहब मैंने तो कुछ भी नहीं किया, जिस हाथ ने कत्ल किया था वो तो हाथ ही नहीं रहा, एक्सीडेंट में वो कट चुका है. क्या ये जज इसके इस आर्ग्यूमेंट को, इस जो दलील को एक्सेप्ट करेगा? नो. वो क्या कहेगा? या आपसे मैं कहता हूं अगर इसका एक्सीडेंट होता, जो क्रिमिनल है उसके हाथ भी कट जाते, दोनों पैर भी कट जाते, स्टिल अगर उसको जज के पास लेकर आते तो क्या जज बोलता कि हाँ जिस हाथ से तुमने किया था वो तो हाथ ही नहीं रहा, वो पैर भी नहीं रहे, तो यू आर समवन एल्स एंड जो 20 साल पहले जो था वो कोई और था? ऐसा होगा कभी? ऐसा कभी भी नहीं होगा. यानी वो हम अपने इंस्टिंक्ट के अंदर, फितरत के अंदर जानते हैं कि ये बॉडी और ये तमाम चीजें कुछ और हैं, मेरी जो हकीकत जो है, जो रियलिटी है, इट्स समथिंग एल्स, वो कुछ और चीज है. या गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. एक और चीज मैं क्या कहता हूं अपने साथ, माय आर्म, माय लेग, माय, इस लेग को मैं एसोसिएट करता हूं किसके साथ? माय के साथ. इसका मतलब ये लेग नहीं कहता कि लेग मैं हूं, ये मेरी कोई रियलिटी है उसके साथ एसोसिएट हुआ हुआ है. माय लेग, माय हैंड, हैंड इज नॉट मी, हां आर्म इज नॉट मी, लेकिन जो है ये मेरे उसके साथ एसोसिएट हो रहे हैं. एक और आपको मिसाल देता हूं, नेक्स्ट प्लीज. यहां पर अगर जैद हैं और जैद का जनाजा पड़ा हुआ है, या जैद को छोड़े शेख कामरान हैं और ये जनाजा है, दो सवार इन द मैयत कमेटी, तो आप क्या कहते हैं कि अगर शेख कामरान अगर चले जाएंगे इस दुनिया से तो क्या कहेंगे, शेख कामरान को लेकर आओ या आप कहेंगे मैयत को लेकर आओ? टेल मी, आप बोले ना शेख कामरान ही है, आप क्या कहेंगे? ये शेख कामरान नहीं है, ये मैयत है, इंशाल्लाह सबने मानना है. या जैद ले लीजिए, जैद को ले लीजिए कि जैद जो है ये जैद नहीं है, ये जैद की बॉडी है, मैयत है, जैद कुछ और है. आपको एक शख्स भी नजर नहीं आएगा उसको जैद कह के पुकारेगा, आप उसको कहें मैयत है. यानी हम आप सब जानते हैं ये जिस्म कुछ और है, असल रियलिटी कुछ और है. गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. या और प्रूफ्स दे सकते हैं, रियल ड्रीम्स. आप जो ड्रीम देख रहे होते हैं, ख्वाब में सब कुछ देख रहे होते हैं, वो क्या आपकी बॉडी देख रही होती है? वो तो जो आंखें हैं वो तो खुद बंद हैं, कोई और रियलिटी है जो देख रही है, नंबर वन. नंबर टू, नियर डेथ एक्सपीरियंसेस. कुछ लोग होते हैं मरने के करीब, इंशाल्लाह मैं आपको डिस्कस करूंगा इसके अंदर. मुझे याद है 2 years back ईरान के अंदर डॉक्यूमेंट्री थी माह मुबारक रमजान के अंदर, जो लोग मौत को देखकर वापस आए थे, यानी तमाम चीजें उनके सामने पर्दे हट गए थे और फिर उनको दोबारा लाइफ मिली, उन्होंने जो रियलिटीज देखी, तो रियलिटीज कौन देख रहा है? ये जिस्म देख रहा है, ये जिस्म ने देखा. अगर जिस्म देख रहा होता तो अभी भी देखता. या आपके पास इंटरेक्शंस बिटवीन सोलमेट्स, आप रूह के साथ आप कनेक्शन बना सकते, इंटरेक्शन कर सकते हैं, अगेन इसके अंदर पूरी डिस्कशन है. आखिरी चीज और आपकी जहमत तमाम की, गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. ये जो रूह है इंसान की, आदम मरहूम हकीम हेदजी, अजीब शख्सियत थी, ये मदरसा मुनीरिया तेहरान के अंदर आलिम दीन थे, यूज्ड टू गिव लेक्चर्स. सो मरहूम हकीम हेदजी का ये बिलीफ था, there are some things you will say Maulana what are you saying that I do not believe in it, marhoom Heid ji unka bhi belief nahi tha. Wo kehte hain ki ek discussion hai irfan ke andar, hamare paas discussion hai ki kya insaan apne jism se jo ruh ka jo connection hai wo ruh ko se bahar nikal sakta hai, disconnect kar sakta hai ikhtiyaran with his own will, aur usko dobara wapas connect kar sakta hai. अभी आप बोलेंगे मौलाना क्या बात कर रहे हैं, ये जो स्विच ऑफ होगा ये मौत है, ये क्या है, हाउ इज इट पॉसिबल टू कनेक्ट? मरहूम हेद जी का बिलीव यही था, कहते थे कि इट्स नॉट पॉसिबल. सो वन डे आफ्टर नमाज ईशा, सो ही वॉज सिटिंग एंड डूइंग हिज ताकीबात नमाज द वे यू डू हियर. सो एक विलेजर, बूढ़ा शख्स इनके पास आता है विद आसा,
एंड आकर मरहूम हिदे जी से कहता है कि हिदे जी तुम्हारा ये क्या बिलीव है, व्हाट इज योर बिलीव अबाउट मौत इख्तियारी दैट यू कैन डिस्कनेक्ट योर सोल फ्रॉम योर बॉडी. तो ही सेज दैट आई डोंट हैव अ बिलीव इन इट, इट्स नॉट पॉसिबल एंड थ्योरेटिकली आई कैन प्रूव दिस. तो ये बूढ़ा शख्स कहता है बुद्ध के मौलाना छोड़ दो, ये मेरे अल्फाज हैं, नमाज पढ़ाओ यही करो काफी है, डोंट गो इनटू दिस, ये आपका काम नहीं है, ये आपको समझ में नहीं आएगा. वो कहते हैं नहीं नहीं मैं साबित कर सकता हूं. वो कहते हैं ऐसी बात है, ये अपनी असा को रखते हैं साइड पर और टांगे सीधी करके कहते हैं इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन. ये बूढ़ा शख्स He's not moving at all. मरहूम हिदे जी कहते हैं कि वो तो शाह का जमाना था, बोलते कि अगर शाह को पता चला कि मदरसे के अंदर किसी बूढ़े शख्स को मार दिया है, सोचते कि डिफिकल्टी हो जाएगी. सबको बुलाते हैं, बोलते चलो गुस्लो कफन और दफन तैयारी करो. आफ्टर सम वाइल ये बूढ़ा शख्स जो है बिस्मिल्लाह रहमान करके बैठ जाता है. तो मरहूम हिदे जी कहते हैं तो ये क्या है, तो बोले कि अब बिलीव हुआ या नहीं हुआ कि तुम रूह को निकाल सकते हो अपने जिस्म से. वो कहते हैं बंदे खुदा इस तरीके से बिलीव दिलाना था तुम्हें मुझे. उसके बाद अजीब जुमला कहता है, बोलते हैं कि मौलाना इल्म सिर्फ किताबों में नहीं है, बोला कुछ मेहनत करनी होगी, रात को नमाज शब के लिए खड़ा होना होगा, इबादत करनी होगी, फिर इस रियालिटी तक पहुंचोगे. वो तो उस वक्त मरहूम हिदे जी जो है बोलते ये इरादा करते हैं कि ना अब मैं मेहनत करूंगा दोनों, यानी जितना टाइम पढ़ने पर लगाते थे उतना टाइम इबादत पर लगाते थे. एंड ही रीचेस अप टू द पोजीशन वेयर ही वांटेड टू रीच. मरहूम हिदे जी ने शरह मंजूमा जो किताब है उसके ऊपर अपने फुटनोट्स लिखे हैं और आखिर में उसके ऊपर फुटनोट्स के बाद आप आयतुल्लाह सबज़वारी की किताब है शरह मंजूमा, उसके बाद वसीयतनामा है, कमाल का वसीयतनामा है. उस वसीयतनामे के अंदर ये लिखते हैं कि बोलते हैं कि मैं मर जाऊं तो मेरा माल यहां दे देना और ये सब कुछ कर लेना. और उसके बाद कहते हैं कि देखो मेरे मरने के बाद मेरा अमामा मेरे जनाजे के ऊपर नहीं रखना और ज्यादा गिरिया फुगा नहीं करना, रोना वोना नहीं, क्योंकि आज की रात मैं अपने रब से मिलने वाला हूं, आई एम गोइंग टू मीट विद माय लॉर्ड. मतलब आज जो है अगर बोलते हैं मेरे पास अगर पैसे होते मैं अपने दोस्तों को देता कि वो आज की रात खुशी मनाते पार्टी करते हैं, आज मैं अपने रब से मिलने वाला हूं. इनके जो शागिर्द जो थे बदस मुनीरिया में वो कहते कि हमारे उस्ताद जो थे आगे मरहूम हिदे जी वो कहते कि रात भर इबादत करते थे. बोलते कि वो रात जो आखिरी रात थी वो तो हमारे पास आए, कुछ हमें नसीहत देखे और जोक्स लगा रहे थे. बोलते हमें अंदाजा नहीं हुआ कि जनाब आरिए है क्या मामला. वो कहते हैं कि ये हमारे लिए बहुत ऑकवर्ड सिचुएशन थी कि कभी ऐसा नहीं किया था. वो कहते हैं कि नमाज फजर के बाद अपने हुजरे में बैठे थे और हुजरे में बैठने के बाद अपना दरवाजा बंद किया, खुद कुछ देर के बाद दरवाजा खोला और क़िबला रुख अपने पांव करके उनकी जो है रूह जो है इस दुनिया से गई और ही न्यू व्हाट इज गोइंग टू हैपन और क्या मकाम उनको हासिल होने वाला है. ही न्यू दैट इज पॉसिबल. खुदावंद मुताल हमें भी इन जैसे औलिया कराम जैसा जो है खुदावंद मुताल हमें ये मकाम और मंजिलत अता फरमाए. खुदावंद मुताला अपनी आखिरी हुज्जत इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा. रहमल्लाहु मन क़रअ सूरतल फातिहा व सलावात. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद.